स्टे हेल्दी स्टे फिट में आपका स्वागत है। हस्त मुद्राओं की सीरीज में आज हम बात करेंगे लिंग मुद्रा के बारे में और इसी के साथ हम अपने हस्त मुद्राओं की सीरीज को विराम देंगे। तो चलिए सबसे पहले समझ लेते हैं कि लिंग मुद्रा को करना कैसे है। जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा था कि हमारे हाथ की पांचों उंगलियां जो हैं वो पंच तत्वों का रिप्रेजेंटेशन करती हैं। अंगूठा अग्नि तत्व, तर्जनी उंगली वायु तत्व, मध्यमा उंगली आकाश तत्व, अनामिका उंगली पृथ्वी तत्व और हमारी सबसे छोटी उंगली यानी कि कनिष्ठिका उंगली जल तत्व का रिप्रेजेंटेशन करती है। तो चलिए देखिए कि इस मुद्रा को लगाना कैसे है। हमारे दोनों हाथों की सभी उंगलियों को आपस में इस तरह से मिलाना है, अंगूठा भी, और उन्हें ऐसे जोड़ देना है। और एक अंगूठा, वो राइट या लेफ्ट दोनों में कोई भी अंगूठा हो सकता है, उसे एकदम स्ट्रेट रखना है। देखिए पोस्चर ऐसा होना चाहिए और रीढ़ की हड्डी बिल्कुल सीधी। किसी भी आसन में आप आराम से, जिसमें आप बैठ सकें, पद्मासन, सुखासन, सिद्धासन, उसमें आप बैठ जाइए। इस मुद्रा को मैक्सिमम आप 30 मिनट्स के लिए लगा सकते हैं, लेकिन 10 मिनट का तो अभ्यास करना ही चाहिए। अब देखिए इस मुद्रा के लाभ क्या क्या हैं। सबसे पहले तो ये मुद्रा आपके शरीर में बहुत गर्मी पैदा कर देती है। तो जिन लोगों को भी खांसी, ज़ुकाम, नज़ला, बलगम की समस्या है, कफ बहुत ज़्यादा है बॉडी में, उन्हें इस मुद्रा के करने से बहुत आराम मिलता है। ना सिर्फ ये आपको सर्दी से बचाती है बल्कि नज़ला जो है उसे काफ़ी हद तक ख़त्म भी कर देती है। तो सर्दी से बचाने का भी बहुत अच्छा उपाय है, लेकिन इस मुद्रा को गर्मियों में नहीं करना चाहिए। जैसा कि मैंने कहा, शरीर में बहुत गर्मी उत्पन्न कर देती है ऑलरेडी, तो गर्मियों में अवॉइड करना चाहिए। इस मुद्रा को करने से शरीर में एक अलग ही तरह की एनर्जी आ जाती है। तो अगर आप नियमित अभ्यास करते हैं तो शरीर में बहुत एनर्जी, स्फूर्ति, उत्साह का जो है वो संचार होता है। और ये मुद्रा ब्रह्मचर्य की भी रक्षा करती है। आपके व्यक्तित्व को ना केवल शांत बनाती है बल्कि बहुत अट्रैक्टिव, बहुत आकर्षक भी बना देती है ये मुद्रा। क्योंकि गर्मी उत्पन्न करती है शरीर में, तो कैलोरीज को भी बर्न करती है और वज़न घटाने में भी लिंग मुद्रा बहुत सहायता करती है। साथ ही इस मुद्रा के रेगुलर प्रैक्टिस करने से फेफड़ों को मजबूती मिलती है। तो आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम भी जो है वो भी स्ट्रॉन्ग होता है ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, अगर आप इसकी रेगुलर प्रैक्टिस करते हैं। तो ज़रूर अभ्यास कीजिए इस मुद्रा का और अपने एक्सपीरियंस भी हमारे साथ शेयर कीजिए। और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो आज के लिए हमें इजाज़त दीजिए। हम अपने अगले वीडियो में फिर हाजिर होंगे आपके लिए कुछ बहुत इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ। नमस्कार।